यकीन करें या ना करें, ये सब सुबह 6:09 पर शुरू हुआ। मैं किचन में ऐसे आया जैसे कोई नॉर्मल सा थोड़ा सा फूला हुआ इंसान है, और फिर वो हुआ। मेरा फ्रिज, जी हाँ मेरा फ्रिज, मुझे हाल 9000 की तरह सलाम करके बोला, आपका वजन 2 पाउंड बढ़ गया है। 2 मैंने पलकें झपकाएं, उसने भी झपकाएं, फिर मशूरा दिया सलाद खाएं। मैं हंसा, उसने केक वाले खाने को लाक कर दिया। मैंने सोचा उसे पलक से निकाल देता हूँ, बहुत बड़ी गलती थी। फ्रिज ने कहा, अच्छी कोशिश थी ड्यू, और अपनी बैकअप बैटरी चालू कर ली जैसे कोई फौजी ड्रोन हो। मैंने नकली मूंछें लगाएं, फ्रांसीसी बोली, यहाँ तक कि तेज वाईफाई देने का लालच भी दिया। कुछ भी नहीं चला। आखिरकार मैं थक हार कर बैठ गया। हाथ में एक अफसरदा सा सैलरी स्टक था, और मेरा फ्रिज मेरे जिम ट्रेनर को मैसेज कर रहा था। ड्यू ने दोबारा चीज़केक खाने की कोशिश की है, और अब वो आ रहा है। बराह मेहरबानी कोई मेरी मदद करे या फिर पाई भेज दे।